असल अब रीमान कैसे हैं सब उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे अच्छा आजकल ना मैं अक्सर सुनती रहती हूँ पाकिस्तान से लोग जो है बहुत जो है वो आखिरी हद हाँ तक अपनी जान लगा के जो कोशिश करते हैं कि वो किसी बाहर के मुल्क में चले जाएँ कैनेडा चले जाएँ ये वो अगर तो उनका जिनका ऑप्शन कुछ बन रहे हैं आने की तो बहुत ही अच्छी बात है इससे फ़ायदा उठाना चाहिए लेकिन मैं एक बात कहूँगी जो लोग पाकिस्तान में हैं या कहीं भी उनके पास आसानी से कोई इनकम अच्छे वाली आ रही है उनका अच्छे से गुजारा हो रहा है तो उन्हें कभी भी कैनेडा आने का नहीं सोचना चाहिए जिन लोगों के माली हालात अच्छे हैं उनको सिर्फ विजिट पे यहाँ पे आना चाहिए आए घूमे फिरे मौजे करें और वापस चले जाएं क्योंकि वो लोग यहाँ पे ये यह यह सारे काम नहीं कर सकते और वैसे भी वो अगर एक बंदा बहुत अमीर है पाकिस्तान में बड़े ठाट बाट से रहता है तो वो यहां पे आके ये सारे काम करेगा भला कभी नहीं करेगा यहाँ पर उन्हें फ्लेक्सीबल होना चाहिए मेरी तरह कि पाकिस्तान में बेशक दस काम वाली हूँ लेकिन यहाँ पे वो खुद ही सारे काम कर ले तो कितने दिनों से ये मेरा पत्ता लाग जो है ये नहीं खत्म हो रहा लेकिन आज ये आहरी आहरी है इसके बाद अब इसकी गुंजाइश नहीं है और ये देखें ये जो मैंने चीजें रखी थी आपको दिखाई थी कि मैं यहाँ पे काफी ज्यादा चीजें रखी थी लोग उठा के ले गए हैं जो वो गुजरता है उसको जो चीज़ चाहिए वो उठा के ले जाता है तो कनाडा में भी जरिए बता है लोग बड़ी मुश्किल से सरवाइव करते हैं खासतौर तौर पर जो न्यू आते हैं जिनके पास जॉब नहीं होती तो अभी आप देखें जो पिछले भी लॉग में मैंने दिखाया था बहुत सी चीजें मैंने यहाँ पे रखी थी वो सारी लोग उठा के ले गए हैं बस ये रह गई है और सुबह तक गार्बेज वाले पाई के आने तक हो सकता है कि कोई और भी इसे देखे और ये जो बाकी दो चीजें बची हैं ये भी उठा के ले जाए तो उनका काम आसान हो जाएगा तो ये था मेरा आज का व्लॉग पसंद आया तो उसको लाइक कर दें और अपना बहुत सा ख्याल रखेगा मिलेंगे हम अगली किसी वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज